मेरा तो बिल्कुल भी ये अंदाज़ा नहीं था कि इस तरह की बोट्स पाकिस्तान में भी नज़र आ सकती हैं किसी जगह पर, क्योंकि पहले तो मैंने ये वाली बोट्स दुबई या यूरोप के बीचेस पर देखी थी, वो भी वीडियोस में। तो ले जनाब वहाँ बोट को हाथ लगा कर देख लिया, ये असली बोट इधर मंगला डैम पर मौजूद है और लोग इस पर सवारी करते हैं। ये चलती भी है और इसकी बड़ी मुनासिब सी कीमत और इधर टिकट प्राइस थी। बहुत ही अमेजिंग सीन लगा है मुझे, मैं बहुत ही खुश हूँ इसको देखकर।